तो गैस पहले तो आप लोग इस वीडियो को देखिए भाई, ये छोटा सा बच्चा क्या कर रहा है यहाँ पे। देखिए गैस ये पानी में तैर रहा है, पानी में डूब गया क्या गैस। अब देखिए भाई कहाँ जाए कहाँ रुका आगे, ये देखिए भाई कहाँ आ गया भाई। देखिए गैस आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखना भाई, अभी मज़ा आएगा। देखिए भाई ये क्या हुआ भाई इसको, अभी झाड़ के लेके बाहर निकल आया भाई। अब पता नहीं देखो क्या होगा। अब ये देखिए कहाँ पे खड़ा है गाइस। देखिए भाई ये देखिए भाई, ये भाई क्या ही हरियाली है यहाँ की। देखिए गाइस खाली फूल भी, ये क्या था भाई। ओ भाई यहाँ पे क्या हो रहा है गाइस। ये लास्ट में आप लोग इस वीडियो को गाइस।